निकाल देंगे जहर उन सापो का जो हमें डसने की फिराक में बैठे यूट्यूब पत्रकार गोपाल शाह यांनी जी एस न्यूज ब्रेकिंग या त्यांच्या यूट्यूब चॅनलवर खोटी आणि आक्षेपार्ह माहिती प्रसारित केल्यामुळे माझी आणि माझ्या कुटुंबाची नाहक बदनामी झाली आहे अशी तक्रार व्यावसायिक असलम मुंशी यांनी केली आहे यांच्या विरोधातील चुकीच्या प्रसारित झालेल्या माहितीमुळे असलम मुंशी व परिवार यांना फोन करत त्रास दिला याचा मनस्ताप माझ्या सहकुटुंबियांना सहन करावा लागला आतंकवादी में शहीद की विधवा की संपत्ती हडपणे की साजिश आणि भूमाफियांना पत्रकार पर फिरोती मागणे का झुटा प्रार्थनापत्र पुलीस कोदिया असे वृत्त शहा यांच्या युट्यूब चॅनलवर प्रसारित झाले होते कोणत्याही प्रकारची शहानिशा न करता त्यांनी अपूर्ण माहितीच्या आधारे प्रसारित केलेल्या या बातमीमुळे व्यावसायिक मुंशी आणि त्यांच्या पत्नीसह कुटुंबियांना खूप त्रास झाला समाजात या वृत्तामुळे आमची बदनामी झाली आहे गोपाळ शाह यांनी त्याबद्दल अन्यथा एक कोटी रुपये नुकसान भरपाई द्यावी असा दावा त्यांच्यावर ठोठावण्यात आला आहे गोपाळ शहा व त्याचा साथीदार इम्राहन अन्सारी यांनी शासनाची व प्रति समाजाची दिशाफूल करण्याचे काम केले आहे हे दोघे बोगम बोलू मीडियावर एक बाजू दाखवून कोणाकडूनही मोठमोठी अपेक्षा ठेवत दिशाफूल करण्याचे काम करणारी व्यक्ती आहे याचा पुढील तपास कोर्ट पोलिसांना देणार आहे माझी देवान किंवा शाहिद यांची पत्नी त्यांच्या सोबतचे लेखी आहे व ह्या आधीचे सांगलीचे प्रकरण देखील ह्या पेट्रोल पंपचा भाग आहे पण हे असले मधले एजंट अशा पद्धतीचा नाहक त्रास देत असेल तर त्यांना कायद्याने उत्तर मी देणार असे असलं मुंशी यांनी माध्यमांशी बोलताना सांगितले आपका क्वेश्चन शहीद भोसले पेट्रोल पंप के रिलेटेड लग रहा है मुझे तो मैं उसके बारे में ये कहना चाहूंगा के ये मेरा बिजनेस का एक पार्ट है जो मैंने पेट्रोल पंप उससे 8 जुलाई 2024 को पैसा देकर के लिया है खरीदा नहीं है उनको मदद किया है पैसे का जिसके रिलेटेड वो मुझे 5 फरवरी को पेमेंट रिटर्न करने वाले थे वो पेमेंट नहीं देने की वजह से ये सब गोपाल शाह को हाथ से लेकर के ये सब चीज कर रहे वैसा गोपाल शाह का कुछ ऐसा मेरे नजर में तो कोई वैल्यू है ही नहीं वो मेरे पास में आ नहीं सकता इसके लिए वो बाहर के बाहर ही खेल रहा है उसको अगर जानकारी चाहिए थी तो मेरे पास में आके पूछता था पहले क्या है आधी अधूरी बात में अधा के गोपाल शाह और इमरान अंसारी दोनों से शासकीय अधिकारी पुलिस अधिकारी और प्रशासन के जितने भी वरिष्ठ अधिकारी रहेंगे इन्होंने सावध रहना क्योंकि ये दोस्त बनकर के सांप के जैसा जहर उगलते मैंने कोर्ट से ऐसा ऑर्डर मिला के लिया है कि जितना गोपाल शाह ने ये किया था यूट्यूब वगैरह पे किया था तो उसके लिए कोर्ट ने मुझे आदेश दिया है और ये मेरा एग्रीमेंट है शारदा भोसले के साथ में तो गोपाल शाह से पूछ करके मुझे काम करने की कोई जरूरत नहीं है मेरा सबसे यही कहना है कि जहाँ भी कभी गोपाल नजर आए तो उससे सावध रहो प्रशासन के खास करके अधिकारी जो उसको जानते होंगे क्योंकि ये वैसा इंसान है कि विश्वासघात करता है पहले जानकारी लेंगा और फिर ऐसा ये सब करेंगे ये सब उसका षड्यंत्र का भाग है उसके ऊपर कभी विश्वास मत करो जितना उसने न्यूज़ डाला है सब फेक है उसको कोई जानकारी नहीं है मेरे पास में मेरे प्रॉपर्टी से रिलेटेड मैं की उसको दिखाऊँ कि मैं ये किया हूँ मेरा मेरे पास में है मैं कानून को दिखाऊंगा और मैंने कोर्ट में उसके खिलाफ एक करोड़ रुपए का मानहानि का दावा किया हुआ है शहीद भोसले पेट्रोल पंप ये शहीद की बीवी को मिला हुआ है और वो लीज पर मिला हुआ है उसका कोई मालिक नहीं सिवाय बीपीसीएल के भारत सरकार उसका मालिक है वो जो बोला है वो सब अफवाह है उसकी कोई भी बात में तथ्य नहीं है मुंबई रायगढ़ जिले राज्य नवीन घोड़ा मोड़ी वाहन सब्सक्राइब करा कोकन संघ न्यूज चैनल बेल आईकॉन